आज जैसे मैं छत पर आता हूँ मैं दिखाता हूँ एक बच्चे को साथ में इसको अजीज़ होने का था। तो फिर मैं ये थैली लेकर मैं चला आता हूँ मास्टर किचन के अंदर। मास्टर किचन के अंदर जाने के बाद मैं यहाँ से एक मेल कर पकड़ लेता हूँ। पकड़ने के बाद ये तो बहुत सीधे सीधे पकड़ा जाता है। फिर इसको ये थैली में डाल देता हूँ। फिर एक फ़ीमेल को भी पकड़ने जाता हूँ तो वो नहीं पकड़ी जाती है। फिर थोड़ी बहुत मुश्किल के बाद उसको भी पकड़ कर उसको भी ये थैली में डाल देता हूँ। ये एक जोड़ा है वो बच्चे को देने का है। फिर इन दोनों को लेकर फिर मैं चला आता हूँ मास्टर किचन के बाहर। मास्टर किचन के बाहर जाने के बाद ये बच्चे को भी वो दे देता हूँ। फिर यहाँ देखता हूँ कि पानी भी बहुत गंदा हो गया था तो ये कटोरी भी धोने लग जाता हूँ। ये कटोरी देकर इसके अंदर भी फ्रेश पानी डाल देता हूँ। कहीं को बोले तो आप धुपका लेके देना है, फ्रेश पानी डालना है इनको। आगे वीडियो को देखने के लिए फॉलो और सब्सक्राइब कर लेना।